लेट्स लर्न द साउंड्स ऑफ एनिमल्स। ए डॉग बार्क्स, एक कुत्ता भौंकता है। ए कॉक क्राउज, एक मुर्गा बांग देता है। ए hen क्लैक्स, एक मुर्गी कुड़कुड़ाती है। ए कैट म्यूज, एक बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है। ए गोट ब्लीट्स, एक बकरी मिमियाती है। ए फ्रॉग क्रॉक्स, एक मेंढक टर्राता है। एन ओल हुट्स, एक उल्लू बोलता है। ए हॉर्स नाय, एक घोड़ा हिनहिनाता है। ए हॉर्स नाय, एक घोड़ा हिनहिनाता है। एन एलिफेंट ट्रम्पेट्स, एक हाथी चिंघाड़ता है। ए पिग ग्रंट्स, एक सूअर गुर्राता है।